यहाँ पे इन सभी जहाजों का रेस है। मुझे छोड़ के मत जाना। तभी छुटकू आके बैठ जाता है। मत जाना। अबे किधर है बे? बाप रे। चलो 1 2 3 भागो। सभी जहाज स्पीड से उड़ जाते हैं, लेकिन ये जहाज उड़ ही नहीं पाता। तभी इसका पंख इसको छोड़ के भाग जाते हैं। बाप रे। अब ये जहाज नीचे गिरने लगता है। तभी छुटकू जहाज बाहर निकल के बड़े जहाज को उड़ाने लगता। ये क्या हो गया? सिस्टम पार देंगे। छुटकू जहाज को इतनी स्पीड से उड़ाता है कि आगे 2 जहाज अपनी कंट्रोल खो देते हैं और इस काले जहाज का तो चमड़ी ही छिल देता। अब ये जहाज तो इसकी गोद में ही बैठ जाता। भाई ये क्या है? इंद्रधनुष का तो गांठ बंध जाता और इस मोटे जहाज को तो तरबूज जैसा काट देता। तो टावर उनके लिए जगह ही छोड़ देता।